अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, मैं इस वक्त फैसलाबाद रेक्स सिटी में उस्मान भाई के साथ मौजूद हूं और आज की इस वीडियो में हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं जिसका बजट तकरीबन 70,000 बन रहा है। आपको बताते हैं इसके अंदर उस्मान भाई ने कौन कौन से कंपोनेंट्स यूज़ किए, इसके अंदर कितनी हार्ड है, कितनी रैम है, कौन सा प्रोसेसर लगाया भाई ने, कौन सी पावर सप्लाई यूज़ की है, कौन सा मदरबोर्ड यूज़ किया है, कौन सा GPU यूज़ किया है और इसका मैक्सिमम और मिनिमम बजट कितने तक का बन सकता है और आपको कहाँ तक अपग्रेड कर सकते हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो के अंत तक लाजमी देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि ऐसी मजीद मालूमाती और टेक रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम उस्मान भाई। वालेकुम सलाम जी अहमद भाई, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र सर, आप सुनाए ठीक ठाक? अल्लाह का करम। अच्छा सर, कस्टमर फीडबैक कैसा आ रहा है? जी फीडबैक बहुत अच्छा आ रहा है माशाल्लाह, कमेंट भी बड़े अच्छे आ रहे हैं और व्हाट्सएप पे सारा दिन बिज़ी रहते हैं। कस्टमर के फीडबैक भी देखते रहते हैं और उनकी कोटेशंस वगैरह भी देखते रहते हैं। और उस्मान भाई, बहुत से कस्टमर पूछ रहे हैं कि यूज़ ग्राफिक कार्ड का नया स्टॉक कब आएगा और क्या प्राइस होगी उनकी? अहमद भाई, यूज़ ग्राफिक कार्ड का स्टॉक इंशाल्लाह ये जो वीक शुरू हो रहा है ना, इस वीक में इंशाल्लाह आपको खुशखबरी मिल जाएगी। उसकी वीडियो जो है ना जल्दी इसी चैनल पे जो है ना देखने को मिल जाएगी आपको। और उसकी प्राइस कैसी होंगी? प्राइस इंशाल्लाह उम्मीद है कि डाउन होंगी, पहले से प्राइस जो है ना कुछ कम होंगी उनकी। और राइजन प्रोसेसर की डिमांड आ रही है, उसका स्टॉक कब आएगा? राइजन भी साथ ही आ रहा है, ग्राफिक कार्ड की जो शिपमेंट आ रही है उनके साथ ही जो है ना वो राइजन का प्रोसेसर सारे आ रहे हैं मॉडल्स। तो उनकी भी शॉर्टेज चल रही थी और थोड़ा सा हमारी जो है शिपमेंट लेट हो गई है फ़्लाइट्स की वजह से, क्योंकि वहाँ पे फिर लॉकडाउन के सुनने में आ रहा है हो रहा है, तो इस वजह से थोड़ा सा लेट हो गया सामान। अच्छा उस्मान भाई, आज की वीडियो में आप कौन सा पीसी बिल्ड करने वाले हैं? अहमद भाई, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे 70K बजट बिल्ड जो है ना उसके बारे में बताएंगे। ये बनती तो 75K की है, लेकिन हम जो है वो 70K में मैनेज करके अपने व्यूज़ को देंगे। तो इसमें जो हम कंपोनेंट लगाएंगे उनके बारे में पहले मैं डिटेल दे दूँ कि हम जो जो कंपोनेंट इसमें लगा रहे हैं। तो हम सबसे पहले बात करेंगे मदरबोर्ड की। इसमें हम B85 मदरबोर्ड लगा रहे हैं जी। 4 जनरेशन का ये मदरबोर्ड है और 4 रैम स्लॉट में ये मदरबोर्ड है। इस पर आप जो है 12 GB तक ग्राफिक कार्ड कोई भी लगा सकते हैं। जैसे ये आपको देखने को मिल सकता है 3060, वो भी आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें जो हम यूज़ कर रहे हैं वो i5 4 जनरेशन का प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं 4590, लेकिन ये मदरबोर्ड i7 4 जनरेशन 4790 तक अपग्रेडेबल है, वहाँ तक अपग्रेड हो सकता है। प्राइस सेम है दोनों प्रोसेसर की? नहीं, प्रोसेसर की प्राइस में फ़र्क है। i7 4 जनरेशन और जो है i5 4 जनरेशन में अच्छा खासा डिफरेंस है, डबल प्राइस पे चला जाता है i7 4, तो उनकी प्राइस में डिफरेंस है। इसी तरह इसके बाद जो हम बात करेंगे प्रोसेसर, मैंने बता दिया 4 जनरेशन i5 लगा रहे हैं। इसमें पावर सप्लाई हम 500 वाट की इसके अंदर लगा रहे हैं, 8 पिन कनेक्टर वाली। इसमें 8 पिन कनेक्टर है, क्योंकि जो भी आप ग्राफिक कार्ड लगा रहे हैं या नए आ रहे हैं, कोई भी मतलब कि लेटेस्ट सीरीज़ आ रही है तो उसमें 8 पिन कनेक्टर लाजमी होता है। तो इसलिए हम पावर सप्लाई स्टार्ट में ही बड़ी लगा देते हैं 8 पिन कनेक्टर वाली, कि ताकि कल को कोई GPU भी अपग्रेड करना पड़े तो सप्लाई चेंज ना करनी पड़े आपको। इस तरह इसके बाद हम इसमें रैम यूज़ कर रहे हैं, 8 GB रैम यूज़ कर रहे हैं। मतलब भाई 4 GB की 2 रैम्स हम यूज़ कर रहे हैं इसमें, 1600 मेगाहर्ट्ज़ की 8 GB रैम टोटल यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इसी तरह इसमें हम 500 GB की हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं, 500 GB की 2 हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं। इसमें टोटल 1 TB हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं, इसमें 7200 RPM वाली। इसके बाद हम वैल्यू टेक, एक ब्रांड आया हमारे पास न्यू SSD का, ये बॉक्स पैक 3 ईयर वारंटी के साथ है। ये मतलब भाई हम इसके साथ यूज़ कर रहे हैं। इस तरह इसमें जो हम GPU यूज़ कर रहे हैं वो RX 470 4 GB GPU यूज़ कर रहे हैं 256 बिट में। ये ग्राफिक कार्ड, इसकी मार्केट प्राइस के बारे में मैं आपको बताता हूँ। जो इसमें हम यूज़ कर रहे हैं उसकी प्राइस के बारे में बताते हैं कि बिल्ड के साथ हम कितने का यूज़ कर रहे हैं। ये केसिंग कौन सी? इसके साथ हम फर्स्ट प्लेयर की B7 केस यूज़ कर सकते हैं, या इसके अलावा हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है केस के जो हम यूज़ कर सकते हैं। R7 है, B7 हमारे पास, DK4 केस पड़े हुए हैं, इसी तरह DK3 में केस पड़े हुए हैं, SP8 केस पड़ा हुआ है। ये जो है ना बहुत सारे डिफरेंट वैरायटीज़ है हमारे पास केस की जो इस पे यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, इसके पैसे आपने सर ऐड किए हैं इसके? ये इस बिल्ड इस केस के मैंने साथ ऐड किए हैं। ये 7500 का केस है। इसमें एक RGB फ़ैन है बैक पे लगा हुआ और फ्रंट पे ये जो स्टिप लगी हुई है ये अहमद भाई RGB है। सिंगल लाइट भी हो जाती है, RGB भी हो जाती है, ऊपर से बटन से आप कंट्रोल कर सकते हैं इसको। चला सर, अब कंपोनेंट्स की प्राइस अपडेट करते हैं। जी, कंपोनेंट की प्राइस के बारे में अपडेट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं मदरबोर्ड से, क्योंकि सबसे पहले मदरबोर्ड के बारे में बताते हैं। तो ये मैंने बताया कि 4 रैम स्लॉट मदरबोर्ड है B85। इस वक्त इसकी मार्केट प्राइस जो है वो 7500 चल रही है, लेकिन हम जो है इस बिल्ड के साथ 7000 में ये लगा के दे रहे हैं।
7000 में ये लग जाएगा। इसी तरह इसमें जो हम प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं वो i5 4 जनरेशन का यूज़ कर रहे हैं। 4590 प्रोसेसर, मार्केट प्राइस उसकी 9300 से 9500 तक है, लेकिन हम 9000 में ये प्रोसेसर यूज़ करेंगे इस बिल्ड के साथ। इसी तरह रैम हम जो 8 GB यूज़ कर रहे हैं, 4 GB की 2 स्टिक यूज़ कर रहे हैं, वो हम 4000 रुपये में लगा के दे रहे हैं। इसी तरह जो इसमें हम हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं, 500 GB की 2 हार्ड ड्राइव हम यूज़ कर रहे हैं। इनकी मार्केट प्राइस 5000 बनती है, लेकिन हम जो है ये 4000 में लगा के दे रहे हैं, क्योंकि ये 2500 की मार्केट प्राइस है, लेकिन हम 2000 में ये ऐड करके दे रहे हैं, तो ये 4000 में टोटल बनेंगी। इस तरह इसके बाद हम SSD की बात करते हैं, तो ये वैल्यूटेक की SSD है, 128 GB SSD हम जो इसमें यूज़ कर रहे हैं। इसकी मार्केट प्राइस 3500 है, न्यू की 3 ईयर वारंटी है इसकी, तो हम 3000 में ये यूज़ करके लगा रहे हैं, क्योंकि 3000 में हमें ये पड़ी है। हम इसमें से कोई मतलब कि मार्जिन नहीं रख रहे अपना। और सप्लाई की क्या प्राइस दी? सप्लाई इसमें जो हम 500 वाट की 8 पिन कनेक्टर वाली लगा के दे रहे हैं, वो 3000 में हम लगा के दे रहे हैं। इसकी 3000 रुपये प्राइस चल रही है, वो हम लगा के दे रहे हैं 8 पिन कनेक्टर की। इस तरह इसके बाद हम GPU की बात करेंगे, तो GPU इस वक्त मार्केट प्राइस 35,000 चल रही है 474 GB की, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ जो है 33,000 में ऐड करके दे रहे हैं। 2000 रुपये का हम जो है ना मार्केट से कम प्राइस पे दे रहे हैं, क्योंकि हमने ये बजट जो है मैनेज करना है 70K में। तो वैसे जो इसकी अगर कैलकुलेशन एग्जैक्ट प्राइस इसके करें तो ये 75,000 तक बनता है, हमने जो है 70,000 तक करना है, तो हम ये जो है GPU लगा के दे रहे हैं इसमें 33,000 में। ये 4 GB का 192 बिट? नहीं 256 बिट है। और ये माइनिंग वगैरह में तो यूज़ नहीं हुआ? नहीं अमल भाई, माइनिंग वाले कार्ड हम बाइंग नहीं कर रहे, क्योंकि वो लोकल बाय करने पड़ते हैं। कस्टमर आते हैं बेचने, हम नहीं लेते। यहाँ पे मार्केट भरी पड़ी है, लोग लेते हैं, बाय करते हैं उनको, और फिर बाद में जो है उनको जो साफ़ करके साफ़ सुथरा करके उनको बेच देते हैं। हम गारंटी के साथ देते हैं। अगर कोई साबित कर दे कि ये ग्राफिक कार्ड पे बाइंडिंग हुई है, तो हम वो ग्राफिक कार्ड भी उनको दे देते हैं, और जो उनके पैसे भी वापस कर देते हैं, क्योंकि हमने इस तरह का काम नहीं करना, क्योंकि हमारी डायरेक्ट इंपोर्ट है। हमें क्या ज़रूरत है यहाँ से लोकल बाय करके लोगों को बेचें और उनसे अपने कस्टमर को ख़राब करें। तो इसी तरह इसमें फिर हम जो केस यूज़ कर रहे हैं फर्स्ट प्लेयर का, ये अहमद भाई हम यूज़ कर रहे हैं 7500 में। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इसके फ्रंट पे RGB स्ट्रिप चलती है और बैक पे एक RGB फ़ैन है। ये जो साइड ग्लास जो है वो टेम्पर्ड है, टेम्पर्ड ग्लास लगा हुआ है, तो इसमें आप फ़ैन मज़ीद भी बढ़ा सकते हैं। इसके फ्रंट पे भी 3 फ़ैन लग सकते हैं, 2 फ़ैन ऊपर लग सकते हैं, मज़ीद टोटल 5 फ़ैन और लग सकते हैं इसके अंदर। तो ये अहमद भाई 7500 में हम केस यूज़ करके दे रहे हैं। अच्छा उस्मान भाई, 4 GB कार्ड के साथ इसकी गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी रहेगी? कार्ड भी बहुत ज़बरदस्त लगा, तो परफॉर्मेंस कैसी होगी? अहमद भाई, इस पे आप तमाम गेम्स जो है वो हाई सेटिंग पे खेल सकते हैं। बहुत सारी ऐसी गेम्स हैं जिन पे आपको 120 FPS देखने को भी मिल सकते हैं, जैसे PUBG वगैरह है, आपकी GTA 5 वगैरह है। हाई सेटिंग पे अगर आप 1080p पे खेलेंगे तो आपको 60+ FPS इस पे मिलेंगे, और स्मूथनेस मिलेगी 0 लैग के साथ, क्योंकि इनका जो कह लें कि इनका कंपैरिजन किया जाए प्रोसेसर के साथ, या इसका कह लें कि पेयर बनाया जाए, तो बड़ा अच्छा पेयर है इसका प्रोसेसर के साथ। तो बहुत सारी गेम्स जो हैं, जो आपका ख्वाब है कि आप 1080p पे खेलें या हाई रेजोल्यूशन पे अच्छी सेटिंग पे गेम खेलें लैग फ्री, तो आप इस बिल्ड के साथ जो है वो इजीली वो सारी चीज़ें हासिल कर सकते हैं। ये मदरबोर्ड कितने GB कार्ड तक को सपोर्ट करता है? हाँ भाई, ये 12 GB तक कार्ड को सपोर्ट करता है। इस पर आप RTX 3060 ग्राफिक कार्ड जो 12 GB है वो भी लगा के इसको जो है वो रन कर सकते हैं। तो इसमें ये है कि अगर आपको थोड़ा सा और बजट बढ़ा ले, तो इसमें i7 4 जनरेशन का प्रोसेसर भी साथ लगा के तो बड़ी अच्छी बिल्ड बना सकते हैं आप। अच्छा उस्मान भाई, इस पूरी बिल्ड की आप वारंटी वगैरह क्या देंगे? अहमद भाई, इसकी 1 मंथ की हम वारंटी देते हैं और कैशबैक वारंटी देते हैं हम। अगर कोई प्रॉब्लम है या अगर आपको ये लगता है कि आपने ये बिल्ड गलत बाय कर ली है या आपको ये समझ नहीं आ रही, तो आप 1 मंथ के अंदर अंदर हमें कांटेक्ट करके वो बिल्ड हमें वापस कर सकते हैं और अपना पूरा कैश वापस ले सकते हैं। अच्छा उस्मान भाई, आजकल बहुत से लोग वीडियो बना रहे हैं, खास करके रेक्स सिटी में होगा, लाहौर में, तो अगर आपका प्राइस का डिस्काउंट देखा जाए तो कितना डिस्काउंट दे रहे हैं आप उनके लिहाज से? तो जी आपके व्यूज़ जो है ना बहुत से आने हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने उनको बड़ा ऑब्ज़र्व किया है, जो आपके जितने भी व्यूज़ हैं देखने वाले, वो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें देख के फिर हमारे पास आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो यही बताते हैं कि जी हमने फ़लाँ चैनल पे भी वीडियो देखी, फ़लाँ बंदे की देखी, फ़लाँ किया, लेकिन आपके रेट हमें सबसे अच्छे लगे। तो इसकी वजह ये कि वो जो है कंपेयर करते हैं आपके चैनल को या मुख्तलिफ़ लोग जो मतलब कि आपको देखा देखी चैनल बना के शुरू हो गए हैं, और इन्हें इस चीज़ की सेंस नहीं है कि कस्टमर को चाहिए क्या और क्या प्राइस चाहिए,
और किस प्राइस पे चल रहा है। वो सिर्फ एक कंटेंट अपने चैनल पे भरने के लिए या उन कंटेंट को जो है ना बस कह लेंगे ऐड चलाने के लिए अपने चैनल पे, तो आवाम के अंदर जो है ना मिस इन्फॉर्मेशन जो है ना वो कर रहे हैं। तो ये बड़ी गलत बात है कि वो लोगों को गलत गाइड कर रहे हैं कि जी ये प्राइस फला, गलत प्राइजेस भी कोट कर रहे हैं और सिर्फ जो अपने चैनल को चलाने की खातिर ये काम करते हैं। इन चीज़ों से वैसे ही बचना चाहिए। तो आपके व्यूज़ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से आने हैं, वो पहले ही कंपेयर कर लेते हैं कि जी फ़लाँ बंदे का रेट अच्छा है, हमने उसी से कांटेक्ट करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह डेली तकरीबन अहमद भाई मेरे पास हो, अगर कभी मौका मिला तो मैं आपके व्यूज़ को भी दिखाऊंगा। और अभी वीडियो के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे पास डेली 500 से 700 व्हाट्सएप मैसेजेस आ रहे होते हैं। और मेरा ख्याल है कि मेरे नंबर पर इतनी कॉल्स आती हैं कि हर बंदे के मोबाइल पे 4 से 5 दिन की बैक की हिस्ट्री रह जाती है, लेकिन मेरे मोबाइल के ऊपर जो है ना तकरीबन सुबह जो कॉल आई है उसकी भी हिस्ट्री रहती है। इतनी कॉल्स आ रही होती हैं और सारी मैनेज करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है। लेकिन इसके लिए मैं एक मेकानिज़म बना रहा हूँ कि मैं किस तरीके से इनको मैनेज कर सकूँ कि कोई भी हमारा कस्टमर जो इतनी मान से हमें फ़ोन करता है वो रह ना जाए। जी सर, अच्छा आप ना अपनी शॉप का एड्रेस भी एक बार बता दें ज़रा। जी, शॉप हमारी जी रेक सिटी फैसलाबाद में है। ग्राउंड फ्लोर पे जीनिक्स कंप्यूटर और सुकून से गेमिंग स्टोर के नाम से हम काम कर रहे हैं जी। और ग्राउंड फ्लोर पे 31 नंबर शॉप है। ना आपने जो बेसमेंट में जाना है ना फर्स्ट फ्लोर पे जाना है। जैसे आप अपनी बाइक या गाड़ी पार्क करेंगे तो आपने जो ग्राउंड फ्लोर है उसी पे रहना है। कोई सीढ़ियाँ नहीं चढ़नी, कहीं नहीं जाना, आपने इसी फ्लोर पे रहना। और थर्ड गैलरी में जो है वो आ जाना। किसी से पूछ लेना है यहाँ पे आके जीनिक्स कंप्यूटर का या सुकून से गेमिंग का, तो आपको फौरी हमारी शॉप पे भिजवा देंगे जी। जी सर, और लास्ट मेरा सवाल आपसे ये है कि इसकी वारंटी वगैरह आपने बता दी है और इसकी डिलीवरी का तरीका कर क्या है? डिलीवरी अहमद भाई इसकी कैश ऑन डिलीवरी करते हैं और इसमें जो है हम 1% जो है वो एडवांस लेते हैं कस्टमर से, जिसने ये बिल्ड रेडी करवानी होती है। फिर बाकी जो पेमेंट होती है वो जब पार्सल उनको मिलता है तो उस वक्त वो जो उन्होंने पे करना होता है। ठीक है सर जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये अहमद भाई, थैंक यू। जी फ्रेंड्स, आपने देखा कि उस्मान भाई ने आपको इस पूरी बिल्ड की प्राइस बताई, स्पेसिफिकेशन बताई। अगर आपको ये प्राइस अच्छी लगती है और आप उस्मान भाई से बाय करना चाहते हैं तो मैं इनका व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आप फैसलाबाद में हैं तो इनकी शॉप का विज़िट एक बार लाजमी करें। जीनिक्स कंप्यूटर सिस्टम इनकी शॉप का नाम है। और अगर आप आउट ऑफ सिटी हैं तो मैं इनका व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन में भी दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ। आप वहाँ से उनका कॉन्टैक्ट नंबर लेकर इनसे रब्ता कर सकते हैं। आपको किसी भी किस्म की कोई भी गेमिंग प्रोडक्ट उस्मान भाई से चाहिए तो अवेलेबल है, अच्छी कीमत में अच्छे दाम में आपको मिल जाएगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।